हेलो एवरीवन। मैं संजना बात कर रही हूँ आहार पोषण की डॉक्टर zenonco.io से। तो आज हम ऐसे टॉपिक पे डिस्कस करेंगे जो है हिचकियाँ कैंसर के दौरान। आपने कभी सोचा है क्यों हिचकियाँ होती है और स्पेशली कैंसर के दौरान क्यों हिचकियाँ हो सकती है? तो आज हम देखेंगे पहले कि हिचकियाँ कैसे होती है, क्यों होती है और उसका कारण क्या हो सकता है और उसका इलाज आहार से या सिंपल टेक्निक से कैसे हम लोग उसको कम करने की कोशिश कर सकते हैं। तो चलिएगा देखते हैं कि पहले हिचकियाँ क्यों और कैसे होती है। हमें हिचकियाँ तब आ सकती है जब सामान्य सांसों के बीच आपके डायाफ्राम में एंटन होता है। आपके एंटन को हम तो कंट्रोल तो नहीं कर सकते, लेकिन हिचकियाँ जो है आमतौर पर अपने आप ठीक हो जाते हैं। लेकिन जब हिचकियाँ कैंसर के लक्षण है या फिर कैंसर के ट्रीटमेंट के दौरान हिचकियाँ आ सकते हैं, तब लंबे समय तक चल सकता है। इसके वजह से क्या होता है कि पेशेंट को थकावट भी महसूस हो सकती है और उनको सामना करने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। अभी हम देखते हैं कि हिचकियाँ क्यों होती है और उसके कारण क्या है। कौन सा वो एक ट्रिगर है जिसके वजह से हमें हिचकियाँ हो सकती है। अगर कभी के बार हम लोग ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, जैसे कि जो एरेटेड ड्रिंक्स जैसे कि कोको कोला हो गया या फीजी ड्रिंक्स हो गया, या फिर कभी के बार बहुत ज़्यादा अच्छा खाना हो गया तो फिर हम लोग ज़्यादा खा लेते हैं, ओवर ईट कर लेते हैं। कभी के बार हमें एसिडिटी के वजह से जलन हो सकती है, उसके लिए भी बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेने से भी और कई दवाइयाँ लेने से भी हो सकती है। लेकिन कैंसर में हिचकियाँ क्यों आ सकती है? अगर हमारा जो ट्यूमर है वो डायफ्राम को प्रेस करता है, या फिर कभी के बार कीमोथेरेपी के दौरान हम लोग कहीं मेडिसिन लेते हैं तो उसके कारण भी हो सकता है, या फिर अगर कोई इन्फेक्शन हो जो चेस्ट या फिर फूड पाइप को इन्फेक्ट कर रहा हो तो उसके वजह से भी हो सकता है। लेकिन अगर आपको बार बार हिचकियाँ हो रही है और वो कम नहीं हो रही है, तो यस, बिल्कुल इम्पोर्टेंट है एक डॉक्टर को लिए दिखाने के लिए, ताकि फिर वो आपको अच्छे से बता पाएंगे कि क्या इसका इलाज किया जा सकता है। एक प्रॉपर इवैल्यूएशन भी किया जाएगा, ताकि फिर वो आपको उस हिसाब से आपको मेडिसिन अगर चाहिए या फिर कोई और ट्रीटमेंट चाहिए तो ये भी किया जा सकता है। हिचकियाँ केवल अपने आप चली जाती है, लेकिन कभी कभार हिचकियाँ से बहुत हमें परेशानी भी हो सकती है। तो बहुत ही जरूरी होता है आपके डॉक्टर से मुलाकात करने के बाद एग्जैक्टली क्या किया जा सकता है। ओके, तो अभी मैं आपको बताऊंगी छोटे सिंपल टिप्स जो आप अपने घर पे फॉलो भी कर सकते हो, जिसके वजह से हिचकियाँ कम करने में मदद कर सकता है। इसके साथ साथ अगर हिचकियाँ भी होती है तो कभी के बाद डॉक्टर दवाइयाँ भी देते हैं, लेकिन वो दवाई को बंद नहीं करना है। केवल जो मैं आपको टिप्स बताऊंगी वो भी आप ट्राई करने की कोशिश कर सकते हो। अगर आपने हिचकियाँ आपको महसूस होती है तो आप गार्गल कर सकते हो या फिर पी सकते हो बर्फ का पानी को, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं। जो हमारा ड्राई ब्रेड होता है, स्लोली स्लोली उसको खाना है। और आप पानी भी पी सकते हो। ओके, लेमन या नींबू को सक कर सकते हो। ओके, आपके घर पे अगर एक पेपर बैग हो तो आप उसको उसमें सांस ले सकते हो बाहर अंदर, ताकि फिर इससे हिचकियाँ कम होने में मदद कर सकते हैं। लेकिन ये ध्यान में रखना बहुत जरूरी है कि प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो डाइट के दौरान जो केवल
पदार्थ होते हैं जिसके वजह से गैसेस होते हैं, जैसे कि हमारे सब्जियां, गोभी या फिर कैबेज, ब्रोकली, इसका थोड़ा लेने के लिए कम करना है, क्योंकि अधिकतर पेशेंट्स में इससे वजह से गैस्ट्रिक भी होता है। जो हमारे पल्सेस और लेग्यूम्स है, जैसे कि राजमा हो गया, छोला हो गया या फिर चना हो गया, हाँ, इनमें प्लांट बेस्ड प्रोटीन सोर्सेज भी ये है, लेकिन अधिकतर क्या होता है कि इनमें ये हेवी पल्सेस है, तो कभी कभार इनडाइजेशन को हो सकता है। तो ये कम करने के लिए और इनडाइजेशन या गैस्ट्रिक को कम करने के लिए ये बोला जाता है कि डाइट में थोड़ा सा उसको कम क्वांटिटी में लेना है, या फिर गैसेस जब तक बंद नहीं होते तब तक अपने डाइट में नहीं लेना है। तो टू कंक्लूड, यस, हिचकियाँ कभी कभार अगर ज्यादा हो तो परेशानी हो सकती है इसके वजह से, तो तुरंत अपने डॉक्टर को दिखा के जो राइट इलाज है वो बिल्कुल आप ले सकते हो। और उसके साथ साथ जो भी मैंने आपको इस वीडियो में आज टिप्स बताए हैं वो बिल्कुल आप फॉलो कर सकते हो धीरे धीरे से। बहुत बहुत धन्यवाद हमारा आज वीडियो देखने के लिए। हम जेन ऑन्को में आपके कैंसर के जर्नी में बिल्कुल है। अगर आपको कोई भी असिस्टेंस चाहिए तो आप हमारे कैंसर कोचेस से कनेक्ट हो सकते हो नीचे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पर। थैंक यू सो मच।